मैक्सट्रापी सिरप को भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है। ये सिर दर्द, गले में दर्द, नाक बहना, मांसपेशियों में दर्द और बुखार जैसे लक्षणों से राहत प्रदान करता है। क्लोरफेनिरामाइन एक एंटीएलर्जिक है जो एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, आंख से पानी गिरना एवं छींक आने की फिनाइलेफ्रिन एक नेजल डिकंजेस्टेंट है जो नाक की छोटी रक्तवाहिकाओं को सिकुड़कर बंद नाक की समस्या से राहत दिलाती है। और पैरासेटामोल यह मस्तिष्क में उन केमिकल मैसेंजर को निकलने से रोकती है जिनकी वजह से दर्द या बुखार होता है। इस दवा को आप 0 से 5 साल तक के बच्चों को डॉक्टर के आदेशानुसार पिला सकते हैं।